दुनिया के 5 सबसे गजब आविष्कार। नंबर 5, अरे ये मुंह जैसी दिखने वाली चीज एक पर्स है जिसमें आप सिक्के रख सकते हो। अबे कितना रियलिस्टिक और वियर्ड है ना ये। नंबर 4, हाइड्रोफोबिक नाइफ। अरे ये एक ऐसा चाकू है जो पानी को भी काट देता है। सही में भाई, क्योंकि ये हाइड्रोफोबिक मटेरियल से बना हुआ है। वाह यार। नंबर 3, सैनिटाइजर नोज। अब ये नाक जैसी दिखने वाली चीज एक सैनिटाइजर है जिससे तुम अपने रिश्तेदारों के मजे ले सकते हो। अरे कितना अजीब लग रहा है यार ये। नंबर 2, स्पिल नोट। ये एक कप होल्डर है और जब आप इसमें अपना कप रखते हो तो भाई आप भागो दौड़ो कुछ भी करो, कप के अंदर रखी चीज गिरेगी ही नहीं। इसे ऐसे बनाया गया है। नंबर 1, ट्वर्किंग सेंटा। ये एक ऐसा गैजेट है जो ट्वर्क करता है और ये कितना फनी लग रहा है भाई, गजब।